महत्वपूर्ण वीडियो की श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे विश्व के टॉप 10 वे देश जो सबसे ज्यादा मिलिट्री या सैन्य खर्च करते हैं। तो सबसे पहले स्थान पे है अमेरिका, क्योंकि सबसे ज्यादा लड़ाई झगड़े में जो व्यस्त रहता है वह है अमेरिका। तो अमेरिका 954 अरब डॉलर खर्च करता है। चीन दूसरे स्थान पे है, 336 अरब डॉलर इसका सैन्य खर्च है। रूस जो है वह तीसरे स्थान पे है, 190 अरब डॉलर रूस खर्च करता है। जर्मनी 114 अरब डॉलर खर्च करने के साथ चौथे स्थान पे है। भारत अपना देश 92.1 अरब डॉलर खर्च करता है। अगर वहीं पे बात करें यूनाइटेड किंगडम की, तो यह 89.0 अरब डॉलर खर्च करता है। यूक्रेन जो कि बहुत ही छोटा देश है, लेकिन रूस के साथ यह लड़े जा रहे हैं, इस वजह से इसका सैन्य खर्च 84.1 बिलियन डॉलर है। सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब जो है 83.2 बिलियन डॉलर खर्च करता है। फ्रांस जो है 9वें स्थान पे है, 68 बिलियन डॉलर खर्च करता है। जापान जो है वो 10वें स्थान पे है, 62.2 बिलियन डॉलर खर्च करता है। अगर हम लोग बात करें कि ये देश अपनी जीडीपी का कितना प्रतिशत खर्च जो है वो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है, इनका सैन्य खर्च है, तो अमेरिका अपनी पूरी जीडीपी का, देश की जीडीपी का 3.1% खर्च करता है। चीन 1.7% खर्च करता है। रूस 7.5%, यहां पे अगर आप देखें तो रूस जो है वह 7.5% अपनी पूरी जीडीपी का खर्च है वो सैन्य खर्च है इसका। जर्मनी 2.3% करता है। भारत भी अपनी पूरी जीडीपी का 2.3% ही खर्च करता है। अगर यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो 2.4% खर्च करता है। यूक्रेन, देखिए रूस और यूक्रेन के बीच में वार चल रहा है, तो रूस जो है अपनी जीडीपी का 7.5% खर्च कर रहा है। वहीं पे यूक्रेन 40%, उसकी जितनी अर्थव्यवस्था उसकी जो है 40% यूक्रेन खर्च करता है। ठीक, सऊदी अरब जो है 6.5% खर्च करता है अपनी पूरी जीडीपी का। फ्रांस 2% खर्च करता है। जापान 1.4% खर्च करता है। अगर अब हम लोग बात करें ग्लोबल खर्चे में इन देशों का शेयर कितना है, तो अमेरिका 33% के साथ पहले स्थान पे है। चीन 12% के साथ दूसरे स्थान पे है। रूस जो है 6.6% के साथ तीसरे स्थान पे है। जर्मनी 3.9% के साथ चौथे स्थान पे है। भारत 3.2% शेयर के साथ ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर की बात की जा रही है, तो भारत जो है 3.2% ग्लोबल शेयर है। यूनाइटेड किंगडम का 3.1% है। यूक्रेन का 2.9% है। सऊदी अरब का भी लगभग 2.9% है। फ्रांस 2.4% है और जापान 2.2% है। अब बात आती है कि यह जो रिपोर्ट है वह कौन सी संस्था है, वह कौन सी अंतरराष्ट्रीय संस्था है जो जारी करती है, तो स्टॉकहोम बेस, ध्यान रखिएगा, स्टॉकहोम बेस जो संस्था है उसका नाम है सिपरी, जिसका फुल फॉर्म है स्टॉकहोम पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, जिसने 27 अप्रैल 2026 को एक रिपोर्ट जारी किया। रिपोर्ट का नाम था ट्रेड्स इन वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर 2025। तो इस नाम से जो है रिपोर्ट जारी हुई और इस रिपोर्ट में ये जो टॉप 10 मिलिट्री सैन्य खर्चे में जो देश हैं उनकी पूरा लेखा जोखा उसने प्रस्तुत किया है। यह वीडियो कैसा लगा, जैसा भी लगा हो, आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।